दोस्तों आज मैं लाया हूँ आईफोन 14 का रिव्यू। वीडियो शुरू करने से पहले मैं बताता चलूँ कि ये सारी की सारी वीडियो आईफोन 14 के सिनेमैटिक मोड में रिकॉर्ड की गई है। आप सिर्फ इस वीडियो की क्वालिटी चेक करें। एप्पल ने हाल ही में अपना आईफोन 14 लॉन्च किया है। $800 का ये फ़ोन आईफोन 13 के मुकाबले में कोई बहुत बेहतरीन अपग्रेड तो नहीं है, लेकिन बहरहाल एक फ्लैगशिप मॉडल। आईफोन 14 को नए फीचर से महरूम रखा गया है, जैसे कि डायनामिक आइलैंड है या फिर ऑलवेज ऑन डिस्प्ले। आईफोन 14 के साथ एप्पल ने अपना नया कैमरा सिस्टम भी लॉन्च किया है, जो बेहतर लो लाइट परफॉर्मेंस डिलीवर करता है और इसमें फास्टर और ब्राइटर ट्रू डेप्थ कैमरा है ऑटो फोकस के साथ। वीडियो फ्रंट पे इसमें नया एक्शन मोड है, जिसमें सुपर स्टेडी फुटेज भी है। मैं यहाँ आपको इसका कैमरा टेस्ट कराता हूँ। तो ये इसका फ़ोटो मोड है और ये इसका पोर्ट्रेट मोड है। पोर्ट्रेट मोड में आपका बहुत से ऑप्शंस हैं। नेचुरल लाइट है, आप इसमें लाइट की सेटिंग्स को भी चेंज कर सकते हैं। मैं आपको यहाँ पर एक पिक्चर कैप्चर करके दिखाता हूँ, क्वालिटी चेक करें। इसमें 6.1 इंच का सुपर रेटिना XDR डिस्प्ले है। पिक्सल डेंसिटी की बात करें तो 460 ppi का रेजोल्यूशन है और रिफ्रेश रेट की बात करें तो सिर्फ 60 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट अवेलेबल है। इसमें दो रेयर कैमराज हैं, 12 मेगापिक्सल का मेन कैमरा और 12 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड कैमरा, और इसका फोटोनिक इंजन इमेज क्वालिटी को फर्दर इंप्रूव करता है। अगर ऑडियो साइड पे देखा जाए तो आईफोन 14 के सारे ही मॉडल्स कंसिस्टेंट हैं। तमाम मॉडल्स में स्टीरियो स्पीकर्स भी अवेलेबल हैं और स्पेशियल ऑडियो सपोर्ट भी अवेलेबल है, जिसकी वजह से एक लाउड, क्लियर और ब्राइट साउंड प्रोड्यूस होती है। अगर आप मूवीज़ देखें या म्यूज़िक सुनना चाह रहे हैं तो स्पेशियल ऑडियो की वजह से एक सराउंड साउंड इफेक्ट क्रिएट होता है। अगर आप स्पेशल ऑडियो को टेस्ट करना चाह रहे हैं तो एप्पल म्यूज़िक के अंदर पूरी एक प्लेलिस्ट अवेलेबल है। मैं अब आपको आईफोन 14 के स्पीकर्स टेस्ट कराता हूँ एक ऑडियो प्ले करके। Assalamualaikum everyone. Now I am testing the mic of iPhone 14. As you can hear, this is me talking through the iPhone 14. Now I'm currently standing on a terrace. You can hear the background sounds. There are birds chirping. There are kids playing around, but the voice is quite clear. So the basis of testing the mic was to test the speakers of iPhone 14. So let's move forward to our next section. बैटरी की बात करें तो आईफोन 14 20 घंटे तक वीडियो प्लेबैक, 16 घंटों तक वीडियो स्ट्रीमिंग और 80 घंटों तक ऑडियो प्लेबैक प्रोवाइड करता है। यानी एक सिंगल चार्ज के ऊपर अपना पूरा दिन आसानी से गुजार सकते हैं। आईफोन 14 में भी लाइटनिंग टू USB-C चार्ज केबल अवेलेबल है, लेकिन इसके साथ चार्जर नहीं आता। वैसे तो ये पूरी ही वीडियो आईफोन के सिनेमैटिक मोड में बनी है, लेकिन नेक्स्ट सेक्शन में मैं आपको एक लाइव सब्जेक्ट के साथ इसका सिनेमैटिक मोड टेस्ट करवाता हूँ। So now we'll be testing the cinematic mode of iPhone 14. So this is us testing the cinematic mode of how, if we have two subjects in a video, how the camera would react to that. So let's assume this is the subject. Now the subject is in focus, but if I take it down, now I'll be in focus. So this is how the cinematic mode works. I'll repeat that. For example, this is another subject and I'm talking to that, and once I take the subject out of the background, now I'm in the foreground. So another important thing about is that the bokeh effect of the video is quite professional. You get this effect from a DSLR. आईफोन 14 के बारे में मेरा ये वर्डिक्ट है। इसके प्रोज, इसका एक्सेलेंट कैमरा, इसका वाइब्रेंट डिस्प्ले, इसकी फास्ट A15 बायोनिक परफॉर्मेंस और इम्प्रेसिव कैमरा मोड है। इसके कॉन्स, सिर्फ 60 हर्ट्ज तक अभी तक इसका रिफ्रेश स्टक है, ऑप्टिकल जूम नहीं है और लैक ऑफ सिम कार्ड स्लॉट है, जो कि लोगों को काफ़ी तकलीफ का सामना करना पड़ सकता है। So we have gone through the review. The sole function of the recording the review with the iPhone was to show you the capabilities of iPhone 14. मज़ीद वीडियोस देखने के लिए जनरेजर को YouTube पे विजिट करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और इसी तरह सपोर्ट करते रहें। थैंक यू।